हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत दोस्तों। जैसे कि आप हमारे पास इस तरह का एम्पलीफायर देख रहे हैं दोस्तों, तो ये हमारे पास है 4440 का एम्पलीफायर। तो इसकी एक हमारे ये बंदा खरीद के लेकर आया, तो उसमें दोस्तों प्रॉब्लम क्या आ रही है? प्रॉब्लम इसमें हमारी आ रही है जैसे कि ये हमारा हमिंग हमिंग की आवाज़ में आ रही है, तो भर भर की आवाज़ ज़्यादा आ रही है इसमें। दोस्तों भर भर की आवाज़ ज़्यादातर हमारी तब आती है जैसे हमारा इन्वर्टर हो, तब हमारी भर भर की आवाज़ आती है। पर जैसे लाइट पे भी भर भर की आवाज़ आ रही है, तो जैसे इन्वर्टर पे हो तो चलता है, वो इसका ट्रांसफार्मर वो हमारा साउंड देता है। तो इसीलिए हमिंग हमारी थोड़ी बहुत इन्वर्टर से रहती है, और अगर आप बैटरी से बजाओ तो बिल्कुल प्रॉपरली बढ़िया करके चलता है ये दोस्तों। दोस्तों हमारी ये इस तरह से हमिंग की आवाज़ क्यों आ रही है, तो हम दोस्तों आज की इस वीडियो इसी के ऊपर बनाए हुए हैं। तो हम दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि इसमें हमिंग की आवाज़ आ क्यों रही है, हमारी इसमें हमिंग की आवाज़ आ क्यों रही है। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों हम आपको पहले हम इसमें हमिंग का जो साउंड है वो हम आपको इसमें चेक करके दिखाएंगे। जैसे कि हमारे पास दोस्तों ये हमारे स्पीकर वायर, और हमारे पास जो स्पीकर है वो दोस्तों हमारे पास 6 इंची का स्पीकर है, उसे हमने चेक करने वाला है। जैसे हम यहाँ पे सॉकेट में लगा देते हैं, जैसे अइया इस तरह से हमने अपने लगा दिया दोस्तों। अब हम यहाँ पे लगाएंगे यार दोस्तों हमिंग के साउंड से। अभी हमारी वॉल्यूम दोस्तों फुल है, अगर हम इसे छुएंगे तो हमारी हमिंग की आवाज़ कम हो रही है। जैसे एक होता है छुओगे तब भी हमारी उतनी की उतनी है, पर यहाँ पर हमारी ज़्यादा आ रही है। दोस्तों ये ज़्यादा आवाज़ क्यों आ रही है, तो दोस्तों हम आपको बताते हैं इसमें दोस्तों फॉल्ट क्या था, तो हम आपको क्लियर इसमें बता दें दोस्तों। इसमें एक होता है ग्राउंड वायर, जैसे हमारा पूरी बॉडी से एक वायर इसमें 100% अटैच होता है। आप कोई सा भी एम्पलीफायर खरीदोगे, आप कहीं ना कहीं यहाँ पर आपको वॉल्यूम में मिलेगा, या तो कोई वायर आपको अटैच, जैसे 1 2 3, जैसे अगर आपके बड़े बड़े एम्पलीफायर हो तो आप वहाँ पे सारी वॉल्यूम में आपको अटैच मिलेंगे वायर। और एक वायर आपकी बॉडी से हमेशा हमेशा अटैच रहेगी, या तो आपकी सिंग हमेशा अटैच रहेगी। जैसे आप ट्रांजिस्टर वाले देखो एम्पलीफायर, तो दोस्तों ट्रांजिस्टर वाले एम्पलीफायर में हमेशा पीछे दोस्तों वो 3 वाले ट्रांजिस्टर होते हैं, वो हमारे बॉडी से हमेशा चिपके रहते हैं, फिक्स रहते हैं। दोस्तों आपको इस चीज़ में कंफर्म मतलब कर देना है कि अगर आपके पास कोई भी एम्पलीफायर है उसमें हमिंग की आवाज़ आ रही है, एक हमिंग की आवाज़ होती है। जैसे हमारे इन्वर्टर, तो इन्वर्टर वाले पे तो आप इतना ध्यान ना दीजिए, इन्वर्टर तक तभी हमारी रहेगी जब आपका ये वाला ट्रांसफार्मर अगर आपका कॉपर का है, जैसे फुल वायरनेस पड़ी हुई है, अगर आप कॉपर का है तो ज़्यादा हमिंग नहीं आएगी। अगर आपका एल्युमिनियम को तो 100% हमिंग आएगी, और वरना नहीं आएगी। दोस्तों मैं अब हम इसकी हमिंग आपको खत्म कर दिखाते हैं दोस्तों। जैसे कि हमारे दोस्तों जो बंदा नया एम्पलीफायर लेके आया उसमें दोस्तों प्रॉब्लम बस छोटी सी थी। जैसे कि हमारे यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे हो दोस्तों, जैसे ये यहाँ पर आप ग्राउंड है, जैसे हमारी पूरी पूरी बॉडी में यहाँ पर हमारे दोस्तों ग्राउंड होता है। ठीक है दोस्तों, तो बस फर्क कितना था, ये वायर जो आप देख रहे हो दोस्तों, तो ये वायर हमने अलग से काट के रखा है, इस पर सोल्डिंग करके रखा है दोनों साइड। दोस्तों इस वायर को हमें यहाँ पे ही लगाना होता है। जैसे ये हमने यहाँ पर खरोच के हमने पहले से इसमें स्पॉट बना रखा था, मतलब बना रखा है। अब दोस्तों इसको हम इस तरह से अटैच करेंगे, जैसे हम दोस्तों यहाँ पर इस तरह से अटैच करेंगे। अब दोस्तों हम आपको इसकी हमिंग आपको चेक करके दिखाते हैं। ठीक, जैसे कि दोस्तों मैंने यहाँ पर इस तरह से एक वायर को यहाँ पर अटैच कर लिया है दोस्तों। अब मैंने यहाँ पर अटैच करने के बाद अब मैं आपको चेक कर दिखाऊंगा। दोस्तों मैं यहाँ पे इसे लगा लूंगा। इसमें दोस्तों आपको हमिंग अभी आपको सुनाई देती है, जैसे मैं माइक को अपने स्पीकर पर लगा चाहता हूँ। ठीक है दोस्तों, अभी आपको दोस्तों इसमें अब आप देख लो, इस पर दोस्तों तार अटैच करने से हमारी हमिंग बिल्कुल ही खत्म हो रही है दोस्तों। हाल फिलहाल दोस्तों ये हमारे पास एम्पलीफायर इसकी हमारी हमिंग बिल्कुल प्रॉपर ठीक हो गई। इसके हमने यहाँ पर एक वायर लगा लिया दोस्तों। तो मैं आपको बताऊँ दोस्तों, अब इसके हम आपको चेक करके दिखाते हैं। हमने वायर लगा दिया दोस्तों, आप देख सकते हो दोस्तों हमारा स्पीकर दोस्तों यहाँ पर ऊपर की साइड लगा हुआ है दोस्तों, और उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों। इसको हम यहाँ लगाएंगे। ये दोस्तों हमारी हमिंग खत्म हो दोस्तों, हमारे सॉन्ग में मतलब कॉपीराइट की दिक्कत आ जाएगी, इसीलिए हम उस गाने को बजा नहीं सकते। ये दोस्तों आप देख सकते हो फिलहाल दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो लाइक कमेंट एंड शेयर एंड सब्सक्राइब जो करना मिलता है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय दोस्तों। इस तरह वीडियो में लेके आता रहता हूँ, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।